अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, वेलकम टू कुकिंग विद यास्मीन चैनल। कैसे हैं आप सब? मैंने जो टुकड़े करके रखी थी, ये सबको भी डाल के अच्छी तरह से हम स्टर फ्राई कर लेंगे। एक ग्रीन चिली सॉस है, 1 टीस्पून है। आप अगर तीखा खाते हो तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा लेना। ये रेड चिली सॉस है, ये भी 1 टीस्पून है। सबको डाल के मैं अच्छी तरह से स्टर फ्राई कर ली। मैं ये चिकन स्टॉक है, जो चिकन बॉईल किए थे उसका पानी था। एक कप पानी में और डाली हूँ इसमें। ये सोया सॉस है, ये 1/2 टेबल स्पून था। विनेगर है 1/2 टेबल स्पून। बस इसमें एक उबाल आने देंगे। उसके बाद में मैं इसमें कॉर्नफ्लोर की स्लरी बना के डालूँगी। 2 टीस्पून कॉर्नफ्लोर, 1/2 कप पानी का मैं स्लरी बना के रखी थी। इसको डालने के बाद में मैं 1 से 2 मिनट के लिए इसको पकने के लिए रखूँगी मैं। उसके बाद में मैं गैस की फ्लेम बंद कर दूँगी। इसके ऊपर से जो फ्राइड किए थे नूडल्स वो
और स्प्रिंग ऑनियन से गार्निश करूँगी और फिर डिश आउट करके दिखाती हूँ। आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें और अब कमेंट में बताइए वीडियो कैसी लगी आपको। रेसिपी मेरी चिकन मंचाव सूप की, फ्राइड नूडल्स की रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।